We had a great time. We shot the film in one schedule practically. We did about 25 days at Hyderabad, at Ramaji Film City, which is a great place to make a film at. It's concentrated work, everybody staying in the same place, doing nothing but working. And then we came back to Bombay and straight away got into schedule in Bombay and finished the film in that one stage, which actually made things much better for all of us. Everyone was into the film and stuff like that. So that's been good. To work with this kind of assembly, you know, Omji, Anupam, Ranbir Shori, इस किस्म के लोग, महाबानु कोटवाल, वेरी इंटरेस्टिंग, बहुत मज़ा आया था, क्योंकि मैं थिएटर से आया तो मुझे एक्टर लोग होते हैं आजू बाजू तो इतना मज़ा आता है काम करने का, वन फील्स मोटिवेटेड एंड आई वॉज वर्किंग विद राहुल भाई आफ्टर 10 to 12 years, काफ़ी अरसे के बाद मैं उनके साथ काम कर रहा था, तो वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी. इट वॉज लाइक अ रोलर कोस्टर राइड एंड द स्टोरीज वी हर्ड एंड द फन वी हैड, स्पेशली हैदराबाद में आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट वे टू डू अ फिल्म. हैदराबाद जाओ, कहाँ भी जाओ, क्योंकि हम इतने फोकस थे, यहाँ वहाँ भागने का दौड़ने का कोई मौका ही नहीं था. तो वी यूज़ टू जस्ट गेट अप इन द मॉर्निंग, गो फॉर शूटिंग, कम बैक इन द नाइट. और मेरा रोल भी ऐसा था जो आई डिडंट हैव टू वेट टू मच ऑन द सेट. ऑलमोस्ट प्रैक्टिकली एवरी scene I was there, so it was not boring for me at all. Well, no, I think Rahul ji has a great sense of humor and which shows in the picture, so I don't think you can type somebody that you are only an action director or you know, comedy director or whatever. He's done a great job. He is one of the finest directors and technicians we have in the industry, but I think he's done it fantastically, and it's the way we shot the film was very, very casually, you know, like there was no restrictions or whatever that if you don't do this something will happen, and everybody had their freedom and everything. And of course, with these kind of stars who are themselves so well talented and you know, knowledge, they have so much knowledge they have got, that they have added more to the things and everything. And I think it's brilliant working with Rahul ji. अद्भुत अनुभव मेरा रहा है उनके साथ काम करने का. बचपन से उनकी फिल्में मैंने देखी हुई हैं, चाहे डकैत हो, अर्जुन हो, और इतने वरिष्ठ व्यक्ति के साथ काम करना मेरे जैसे अभिनेता के लिए एक बहुत अच्छा अनुभव है. मेरी पूंजी है वो, मैंने उनके साथ काम किया और निश्चित तौर पे बहुत कुछ सीखने मिला. उनका जो फ्रेमिंग सेंस है वो अमेजिंग है, और जिस तरीके से वो एक्ट्रेस को हैंडल करते हैं, जिस तरीके से सीन्स को वो हैंडल करते हैं, और ख़ास तौर पे मेरे लिए वो अनुभव इसलिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि एक निर्देशक यदि वो चाहते, क्योंकि मेरी शूटिंग के दूसरे तीसरे दिन ही मेरा पैर टूट गया था, लेकिन वे इतने काइंड मेरे प्रति रहे कि उन्होंने पूरी शूटिंग मुझे उसमें लेके की. शायद और कोई निर्देशक होता तो सोचता कि मेरा काम सफर करेगा. तो निश्चित तौर पर मैं उनके प्रति बहुत बहुत कृतज्ञ हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद मैं उनको देता हूँ. राहुल रवेल इज़ अ वेरी एक्सपीरियंस एक्टर एंड ही इज बीन मेकिंग फिल्म फॉर मेनी मेनी ईयर्स एंड ही इज गॉट दिस फैबुलस कास्ट टुगेदर एंड ऑल ऑफ देम आर यू नो मोस्ट ऑफ देम आई वुड से परेश इज देयर, अनुपम इज देयर, माँ बानो इज देयर. And there are some young girls who've done very well. You know, this girl Madhvi, Mannat, you know, they are comparatively new girls. But they've done a fabulous job and they've been very sincere. Aur kabhi kabhi Rahul ji ki unko daant bhi padti thi, which was very affectionate daant or fatherly daant. So, but overall, it was absolutely a pleasure working on this film. Rahul ji ke saath kaam karne ka experience amazing laga. Rahul ji itne acche director hai, main unke saath zindagi bhar kaam karna chahungi. Wo ek shot kam se kam 20 se 25 bar retake lenge, lekin aapse jab tak wo nikalta nahi hai jo unhe chahiye, jab tak unko satisfaction hota nahi hai, jab tak wo retake lete hi rahenge. दैट्स एक बहुत अच्छी बात है. वो दूसरों की तरह नहीं है, दूसरे डायरेक्टर की तरह के उनका रो स्टॉक वेस्ट हो रहा है या उनका डब्बा जा रहा है, तो जो भी डब्बे में आया, जो डब्बे जैसे एक्टिंग भी की तो डब्बे में डाल दी, ऐसा नहीं है. राहुल जी की एक खासियत है, वो गंदा से गंदा भी एक्टर होगा ना, उससे एक्टिंग निकलवा लेते हैं. मैं बहुत खुशनसीब हूँ कि मैं राहुल जी के साथ मैंने काम किया है, और आई थिंक मुझे लगता है कि मैं और 7 जन्म लूँ तो मुझे राहुल जी जैसे डायरेक्टर मिले, समझदार डायरेक्टर जो एक आर्टिस्ट को पहचान सके. अरे बुड्ढा था वो बुड्ढा, लुढ़क गया तो इसमें मेरी क्या गलती है? मुझे बहुत टेंशन हो रही है, टेंशन हो रही है, टेंशन हो रही है. मारियो मारियो मारियो.
अंकल का सॉलिड बॉडी था साहब, और एकदम यंग मार आया, तो मतलब रोने में भी मजा आएगा साहब। ये लाश तो कभी चलती है कभी फिरती है, और ये तो ऐसी लाश है कभी कभी औरों की मैयत पे भी जाती। एक तो मैं दावा कर सकता हूँ जो कॉमेडी पिक्चर आजकल चल रहे हैं, बट बुड्ढा मर गया इज हिलेरियस सब्जेक्ट एंड डायरेक्टेड बाय राहुल रॉय। सब्जेक्ट जो है इतना नयापन है, मैं जितना सब्जेक्ट मैं जानता हूँ आफ्टर डिकेड ऐसा कॉमेडी हिलेरियस सब्जेक्ट आ रहा है जो हर टाइप का कैरेक्टर है, फैंटास्टिक। टाइटल सॉन्ग के बारे में मैं एक ही बात कर सकता हूँ, जो आज भगवान का दया से ऊपर वाला की इच्छा से टैक्सी नंबर 911 का भी टाइटल सॉन्ग सुपर हिट हुआ बम्बई नगरिया। गुरु का टाइटल सॉन्ग भी मैंने गाया, अभी बॉम्बे टू गोवा हाल ही में चला बॉम्बे टू गोवा। बट बुड्ढा मर गया का टाइटल सॉन्ग इज बुड्ढा मर गया। इसको जो लिल्ट है, इसको जो रिदम है बहुत ही अच्छा है, और राहुल रॉयल का ऑलवेज म्यूजिक सेंस बहुत अच्छा है, इज फैंटास्टिक। उनका हर पिक्चर का गाना सुपर हिट है, और एक टाइटल सॉन्ग जो है इज फैंटास्टिक सॉन्ग। मैं बहुत खुश हूँ आज आई एम एसोसिएट विद दिस पिक्चर, बिकॉज आई लव ऑलवेज कॉमेडी फिल्म्स, एंड राहुल रॉयल इज एक्सट्रीमली टैलेंटेड डायरेक्टर। टू वॉच मोर लॉग ऑन टू www.erosentertainment.com.